Good morning students, once again welcome back to our online classes of science standard 3rd. Students, in our previous period we have studied about the respiratory system. Okay, we have studied which are the parts of respiratory system and we have seen that nose or nasal passage, then windpipe and third one is the lung. These are the important parts of respiratory system. Now students, I have already told you that how much lungs are important for us. हमारे लिए lungs कितने important है ये मैंने इसके पहले के period में आपको बताया था. Okay? तो as respiratory is one of the important system, organ system in our body. Okay? So we have to take care of our lungs. Okay, we have to pay attention that our lung should be healthy. Now students, so for that I have told you already we have to do some exercise to keep our lungs and heart healthy. What is that? You have to take a deep breath. You have to practice deep breath exercise and it keeps our lungs healthy. Now students, as we know that respiratory system is very much important for us, we have to take care of that. But do you know that some things in nature that affect our respiratory system, and that is air pollution. Okay, so this air pollution, what do you mean by air pollution? So air pollution is mixing of poisonous compound in the air. Okay, and that is known as the air pollution. Jab air that is full of oxygen, it is mixed with the harmful components and then it is called the air pollution. मतलब जो pure air होती है वो harmful components के mix होने की वजह से पोल्यूटेड हो जाती है, तो हम उसको क्या बोलते हैं? एयर पोल्यूशन. मतलब जो प्योर एयर है उसमें हार्मफुल कंपोनेंट मिक्स होते हैं, तो जो प्योर एयर जो है वो प्योर नहीं रहती है, वो हार्मफुल हो जाती है. इट इज इम्प्यूरेटेड एंड देन इट बिकम्स इम्प्योर एंड दैट इम्प्योर एयर इज वेरी मच हार्मफुल टू अस. एंड बिकॉज इफ वी इनहेल दैट इम्प्योर एयर, we have to suffer from lots of diseases. Okay, now which are the diseases that we are going to study in today's period? Now you have to pay attention for that. Now students, first we will see what is the meaning of air pollution. Students, see the definition of air pollution. The mixing of harmful components in air is known as air pollution. In simple language, I have explained to you that when there is a pure air and there is that air is affected with the poisonous compounds, harmful components in the air, it is known as the air pollution. Okay, mixing of harmful components in air. मतलब जो हार्मफुल कंपोनेंट्स होते हैं वो प्योर एयर में मिक्स हो जाते हैं और उसके वजह से क्या होता है? एयर पोल्यूशन होता है. दैट इज नोन एज एयर पोल्यूशन. नाउ स्टूडेंट्स, सी एयर पोल्यूशन अफेक्ट्स अवर रेस्पिरेटरी सिस्टम. नाउ एज वी यू नो स्टूडेंट्स, व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट शोज दैट वी आर अलाइव? ओके, respiratory system shows us that we are alive because we breathe in and breathe out. That is the most important thing that shows that we are alive. Okay, so as we are respiring, we are breathing in and breathing out. When we breathe in and when at that time this we breathe in this poisonous air, it affects our respiratory system and we have to suffer from lot of diseases. मतलब जैसे ही हम ये पॉइजनस एयर, पोल्यूटेड एयर इनहेल करते हैं, अंदर लेते हैं हमारे लंग्स के अंदर, तो
तो क्या हो जाता है, तो ये इसका परिणाम जो है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पर होता है और उसके वजह से हमको अलग अलग बीमारियों का सामना करना पड़ता है। नाउ जर्म्स प्रेजेंट इन एयर एंटर इन टू अवर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, मतलब जब हम विद द हेल्प ऑफ अवर नोज वी टेक द आउटर एयर इन साइड अवर लंग्स, मतलब हमारे नाक के मदद से हम क्या करते हैं बाहर की हवा अंदर लेते हैं, तो एट दैट टाइम उस वक्त हम क्या करते हैं दैट पोल्यूटेड एयर भी क्या हो जाती है हमारे बॉडी में एंट्री करती है, इट एंटर्स इन अवर रेस्पिरेटरी सिस्टम एंड इट अफेक्ट्स दैट रेस्पिरेटरी सिस्टम एंड सो वी हैव टू सफर लॉट ऑफ डिसीजेस, ओके, डिफरेंट टाइप ऑफ डिसीजेस एंड इट अफेक्ट द रेस्पिरेटरी ट्रैक एंड मल्टीप्लाई कॉजिंग वेरियस एलर्जिक डिसीजेस। तो ये क्या करती है, ये पोल्यूटेड एयर है जो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक पर अटैक करती है एंड इट मल्टीप्लाइज द एयर, मीन्स द जर्म प्रेजेंट इन द पोल्यूटेड एयर दे अटैक ऑन अवर रेस्पिरेटरी ट्रैक, दे मल्टीप्लाई द एयर एंड दे कॉज वेरियस एलर्जिक डिसीजेस, ओके। किसी किसी को डस्ट की एलर्जी होती है, देखिए हाँ, तो कोई भी बच्चा जो है वो ऐसे पोल्यूटेड एयर में ज़्यादा देर नहीं रह सकता है क्योंकि ये जो पोल्यूटेड एयर है तो उसके रेस्पिरेटरी ट्रैक पर इफेक्ट करती है, अलग अलग तरह के डिसीजेस उससे हो सकते हैं। सो वी हैव टू टेक केयर दैट वी हैव टू टेक प्योर एयर, ओके। एंड हाउ यू कैन प्रिवेंट फ्रॉम टेकिंग पोल्यूटेड एयर, प्रिवेंट यूर सेल्फ फ्रॉम टेकिंग पोल्यूटेड एयर, वन थिंग यू कैन डू दैट यू कैन प्रिफर मॉर्निंग वॉक, मतलब तुम अगर मॉर्निंग वॉक को जाते हो तो इट इज़ वेरी गुड फॉर योर हेल्थ बिकॉज एट दैट टाइम द एयर इज वेरी प्योर, देर इज नो हार्मफुल कंपोनेंट्स इन द कंपोनेंट्स प्रेजेंट इन दैट एयर एंड दैट एयर इज वेरी मच गुड फॉर यू, ओके। इट इज गुड फॉर योर हार्ट एज वेल एज योर लंग्स ऑल्सो, ओके। नाउ one by one we are going to study which are the diseases that affect our respiratory system. Now see, the first one is sneezing. Means कोई कोई ऐसा होता है कि जो polluted air में जाते ही उसको छींके start हो जाती है, एक एक करके उसको कंटिन्यूअसली क्या आती है, छींके आती है, दैट पर्सन स्नीजेस कंटिन्यूअसली, ओके। एंड व्हेन वी इनहेल द जर्म्स आर ट्रैप्ड बाय द हेयर प्रेजेंट इनसाइड द नोज, जब हम इनहेल करते हैं और जो जर्म्स होते हैं हमारे नोज के अंदर ट्रैप हो जाते हैं, समटाइम्स दिस पार्टिकल्स आर नॉट ट्रैप्ड एंड कॉज इरिटेशन, और कभी कभी क्या होता है, स्टूडेंट्स वी आर गोइंग टू लर्न which are the diseases that affect our respiratory system, one by one we are going to study them, okay. Now first one is sneezing. Some people are like that, if they go into the polluted air they start sneezing. Kuch log aise hote hain ki jo polluted air mein jane ke baad mein, for example if you are traveling in a car and there is a heavy traffic jam hota hai, to fir wahan par बहुत सारे जो व्हीकल्स होते हैं तो वो क्या क्या छोड़ते हैं, हार्मफुल गैसेस छोड़ते हैं, ओके। इट कंटेन्स कार्बन डाइऑक्साइड ऑल्सो एंड वेरियस पॉइजनस गैसेस बिकॉज ऑफ द फ्यूएल ऑफ द कार और द बसेस, एंड इफ एनी पर्सन स्टेज फॉर अ लॉन्ग टाइम इन सच एटमोसफियर इट स्टार्ट्स स्नीजिंग, मतलब उसको छींके आना शुरू हो जाता है, बिकॉज it affects that person's respiratory system. And at that time what happens, as we are respire with our nose, okay, we take the outer air with the help of our nose, and I already told you that there are small hairs present in our nose, hamare naak ke andar chote chote baal hote hain, what is the function of that hair, they trap the dust particles and the germs, okay. But sometimes what happens, these germs are not trapped by that small hairs and they directly enter into our respiratory system and that cause various diseases. और उसके वजह से क्या होता है, तो हमको अलग अलग तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ता है.
कभी कभी ये जो हमारे नाक के अंदर के जो बाल होते हैं तो वो ये जर्म्स को ट्रैक नहीं कर पाते और वो जो जर्म्स है वो डायरेक्टली हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में एंट्री करते हैं और एंटर करने के बाद में दे डायरेक्टली अफेक्ट ऑन अवर लंग्स एंड सो वी हैव टू सफर फ्रॉम वेरियस डिसीजेस और इसके लिए हमको अलग अलग तरह के बीमारियों का सामना करना पड़ता है और उसमें से एक है स्नीजिंग, मतलब हमको बार बार कंटिन्यूसली छींके आती है. ओके, सो दे कॉज इरिटेशन और फिर हमारे नाक के अंदर हमको इरिटेशन होने लगता है. दस स्नीजिंग ऑकर्स टू थ्रो दिस पार्टिकल्स आउट. और जब हम बार बार छींकते हैं तो क्या करते हैं हम, वो जो डस्ट पार्टिकल्स या तो जो जर्म्स होते हैं उनको बाहर फेंकने की कोशिश करते हैं और उसके लिए हमको क्या होती है, बार बार छींके आती है. सो दैट इज वन. एंड सेकेंड वन इज द कॉफिंग. कॉफिंग मतलब यू नो इट वेरी वेल, हमको बार बार खांसी आती है. ओके, इफ अनवॉन्टेड पार्टिकल्स एंटर्स द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट देन कॉफिंग ऑकर्स टू थ्रो दिस पार्टिकल्स आउट. तो अगर जर्म्स जो है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर अटैक करते हैं, एंटर करते हैं, तो हम क्या करते हैं, वी आर कफिंग एंड बाय कफिंग वी आर ट्राइंग टू थ्रो दिस जर्म्स और डस्ट पार्टिकल आउट ऑफ द बॉडी. ओके, नाउ थर्ड वन इज अस्थमा. Okay, now see the breathing difficulty that occurs due to an allergic disorder. अभी अस्थमा का मीनिंग क्या है, अस्थमा ये एक ऐसी बीमारी है जो एलर्जिक डिसऑर्डर है, मतलब एलर्जी की वजह से हमको होती है. Now see the breathing difficulty that occurs due to an allergic disorder. Breathing difficulty मतलब सांस लेने में हमको कठिनाई होने लगती है, हम आसानी से सांस नहीं ले सकते हैं. ब्रीथिंग डिफिकल्टी दैट ऑकर्स ड्यू टू द एलर्जिक डिसऑर्डर मतलब किसी तरह की एलर्जी हमको होती है, उसकी वजह से हमको सांस लेने में तकलीफ होने लगती है और उसी को हम बोलते हैं अस्थमा. ओके, अदर देन दिस पोल्यूटेड एयर कॉज कॉमन कोल्ड, मतलब इन बीमारियों के अलावा हमको होती है कॉमन कोल्ड. कॉमन कोल्ड मतलब हमेशा हमको सर्दी रहती है, कॉमन कोल्ड, देन हेडेक, उसके बाद नेक्स्ट वन इज डिजीनेस. मतलब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डिजीनेस, हमको चक्कर आने लगते हैं, थोड़े थोड़े चक्कर आने लगते हैं, उसी को हम बोलते हैं डिजीनेस. आई एम फीलिंग वेरी डिजी, आई एम फीलिंग वेरी डिजीनेस, आई एम फीलिंग मतलब मुझे चक्कर आने आ रहे हैं, तो डिजीनेस. सेवेंथ वन इज इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स. इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स, हमारे जो लंग्स होते हैं उसमें स्वेलिंग आने लगती है. स्वेलिंग मतलब क्या, सूजन, तो फिर हम उसको बोलते हैं इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स. दिस हैपेंस बिकॉज ऑफ द पोल्यूटेड एयर दैट वी ब्रीथिंग. सो इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स एंड ब्रोंचाइटिस. नेक्स्ट इज ब्रोंचाइटिस. So these are the diseases that we suffer when we take the polluted air. Okay, because of this polluted air, we have to suffer this all diseases. Okay, first is sneezing, second is coughing, third is asthma, fourth is common cold, fifth is headache, sixth is dizziness. Seventh is inflammation of lungs and eighth is bronchitis. Okay, so these are the diseases. Common cold results from the germs that attack our body. Common cold होने का क्या कारण है? That results from the germs that attack our body, resulting in fever. Common cold के वजह से हमको fever भी होती है. Nasal discharge,
और हमारी नाक कंटिन्यू बहते रहती है, इसको हम बोलते हैं नेसल डिस्चार्ज। हेडेक, हमारा सर दुखने लगता है। सो दिस कॉमन कोल्ड रिजल्ट्स फ्रॉम द जर्म्स दैट एंटर आवर बॉडी रिजल्टिंग इन फीवर। मतलब जब कॉमन कोल्ड हमको होती है तो उसके साथ में फीवर भी आता है, फिर थोड़ा सा नेसल डिस्चार्ज होता है। नेसल डिस्चार्ज मतलब हमारी नाक कंटिन्यू बहने लगती है। ओके, देन हेडेक, फिर सर भारी हो जाता है, सर दुखने लगता है, एंड रेडनिंग ऑफ आईज, और हमारी आंखें भी लाल हो जाती है। सो देखो, ये जो एयर पोल्यूशन है हमारे लिए कितना हार्मफुल है। यू कैन सी हाउ मच हार्मफुल दिस एयर पोल्यूशन इज। सो वी हैव टू अवॉइड दिस एयर पोल्यूशन। ओके, नाउ विच आर द प्रिकॉशंस दैट वी हैव टू टेक। मतलब ये एयर पोल्यूशन से बचने के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं, उसको हम बोलते हैं प्रिकॉशन। प्रिकॉशन मतलब उपाय। तो ऐसे कौन से उपाय हैं कि जो हम कर सकते हैं एयर पोल्यूशन को अवॉइड करने के लिए। सो फर्स्ट वन इज ईटिंग हेल्दी फूड। हमको हमेशा हेल्दी फूड खाना चाहिए, कीप्स अवर बॉडी हेल्दी एंड प्रिवेंट्स अस फ्रॉम द डिजीजेस। अगर नाउअडेज वी आर यूजिंग द वर्ड इम्यूनिटी अ लॉट ऑफ टाइम, अगर इम्यूनिटी अच्छी है तो कोई भी बीमारी हमको छू भी नहीं सकती। वी आर ऑलवेज सेइंग दैट इफ योर इम्यूनिटी इज वेरी गुड देन यू आर प्रिवेंटेड बाय एनी डिजीजेस। ओके, अगर हमारी इम्यूनिटी अच्छी रहती है तो हम किसी भी बीमारी का सामना कर सकते हैं, कोई बीमारी हमको छू नहीं सकती। तो नाउअडेज वी आर यूजिंग दिस वर्ड अ लॉट ऑफ टाइम, इम्यूनिटी, तुम्हारी इम्यूनिटी अच्छी होनी चाहिए, मेरी इम्यूनिटी अच्छी है, उसकी इम्यूनिटी अच्छी है, इसके लिए उसको कुछ नहीं हुआ। सो वी आर यूजिंग दैट वर्ड लॉट ऑफ टाइम। ओके, सो ईटिंग हेल्दी फूड, अगर हम हेल्दी फूड खाते हैं तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, वी आर प्रिवेंटेड बाय द डिसीजेस। मतलब हमारी जो बॉडी है वो खुद फाइट करती है डिसीजेस के साथ में, एंड इट कीप्स अस प्रिवेंटेड। मतलब हमको वो बीमारी से वो दूर रखने का काम करती है। नाउ सेकेंड इज कॉमन कोल्ड इज कम्युनिकेबल डिसीज। कॉमन कोल्ड जो है वो कम्युनिकेबल डिसीज है, मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक वो आसानी से फैल सकता है। कौन सा डिसीज? कॉमन कोल्ड, मतलब जो साधारण सर्दी जो होती है। तो इट इज अ कम्युनिकेबल डिसीज, मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक वो आसानी से फैल सकता है। दिस कीप्स अ हैंकरचीफ, दस कीप्स अ हैंकरचीफ। तो इसके लिए, इसको अवॉइड करने के लिए, जब भी हमको स्नीजिंग प्रॉब्लम होती है, जब भी हमको कफिंग होती है, वेन एवर वी आर हैविंग रनिंग नोज एट दैट टाइम वी हैव टू कीप द हैंकरचीफ। ओके, एंड यू हैव टू यूज दैट हैंकरचीफ टू स्टॉप द रनिंग नोज। ओके, इन फ्रंट ऑफ योर नोज वाइल स्नीजिंग। तो जब भी तुमको छींक आती है, जब भी तुमको कफिंग का प्रॉब्लम होता है, एट दैट टाइम यू हैव टू यूज योर हैंकरचीफ। सो दैट इज बेटर टू प्रिवेंट द डिसीजेस ऑफ कॉमन कोल्ड। ओके, नाउ थर्ड वन इज टेक पर्सनल केयर ऑफ हेल्थ एंड हाइजीन। मतलब जब हम नर्सरी जूनियर केजी में होते हैं तभी हमको टीचर्स लोग सिखाते हैं कि हमको पर्सनल हाइजीन कैसे रखनी है। वी हैव टू कट अवर नेल्स, वी हैव टू कट अवर हेयर्स, वी हैव टू कीप हैंकरचीफ विद अस। ओके, सो ऑल दीज आर द पर्सनल हाइजीन। मतलब ये सब बातें जो है, हमको हमारे खुद की बॉटल में का ही पानी पीना चाहिए। ओके, अगर इफ वी आर हैविंग कफिंग प्रॉब्लम और स्नीजिंग प्रॉब्लम, एट दैट टाइम वी हैव टू कीप अ हैंकरचीफ इन फ्रंट ऑफ अवर नोज। ओके, दीज आर द things that are related with the personal hygiene and you have to follow that. So take care of personal health and hygiene. हमको personal health के बारे में, hygiene के बारे में ध्यान रखना चाहिए. Fourth, in case of severe cold, और ज्यादा से ज्यादा अगर तुमको सर्दी होती है, severe cold होती है, तो visit a doctor. तो doctor के पास में हमें जरूर जाना चाहिए. Do not avoid going towards the doctor. If you are having so much problem of cold, at that time you have to visit your doctor. So these are the few things that you have to follow, and you can prevent yourself from. Now students, see how to ensure healthy breathing. मतलब healthy breathing के लिए हमें क्या करना चाहिए? Morning walk is very helpful because the air is clean and fresh.
whenever you are going for morning walk, मतलब if you want healthy breathing at that time you have to go for morning walk, मतलब you have to prefer morning walk. Why morning walk is important? Because the air is pure and clean. Okay, so it is very good for your health, for your heart also, for your lungs also. So morning walk is very good for you. Second, alpha breathing process increases the capacity of lung. Alpha breathing process means whenever you are relaxing, at that time you can take a deep breath. You can take deep breath and leave it. That is known as the alpha breathing process. Okay, it also keeps your lungs healthy. Third one is people during yoga. So nowadays there is so much importance is given to yoga. Yoga is one part and parcel of our life nowadays, because yoga is very much important. The people who are doing yoga, they are very fit and fine. मतलब जो लोग योगा करते हैं उनकी बॉडी हमेशा क्या रहती है, फिट एंड फाइन रहती है. सो यू हैव टू डू योगा एक्सरसाइज एवरी डे. पीपल ड्यूरिंग योगा मेंटेन अ गुड पोस्चर. तो योगा करते वक्त लोग क्या करते हैं, बॉडी का पोस्चर जो है, बॉडी की पोजिशन जो है वो अच्छी तरह से मेंटेन करते हैं, विच हेल्प्स यू टू ब्रीथ प्रॉपरली. उसके वजह से क्या होता है कि तुम्हारी जो ब्रीदिंग प्रोसेस जो है वो प्रॉपरली होती है. Then fourth one is too much fatty food reduce the capacity of breathing. ज़्यादा fatty food खाने की वजह से क्या होता है, हमारी breathing की capacity जो है वो कम हो जाती है. So we have to avoid eating too much fatty food because it leads to obesity. उसके वजह से क्या होता है कि हमारी जो obesity है वो बढ़ जाती है. Okay? And that difficulty in breathing leads to obesity. And we have to face so much difficulties during the breathing. Okay, so thus healthy food and good posture helps in healthy breathing. Means two things are very much important: healthy food and good posture. Healthy food and good posture, these are the two things that are very much important in healthy breathing. Okay, so I hope this is very clear to you that diseases that we suffer when we take the polluted air. We go into the polluted air and then we have to suffer the so much diseases like sneezing, coughing, asthma, common cold, headache, dizziness, inflammation of lungs and bronchitis. Okay, so these are some diseases that we are affected. Okay, and also we have seen which are the precautions that we can take, and then how to ensure the healthy breathing. These all points I have explained to you, and this all things are very much important. Let's recapitulate what we have studied today. We have studied the definition of air pollution. Air pollution, the mixing of harmful components in air is known as air pollution. Then we have studied which are the diseases that we have to suffer because of the air pollution. They are sneezing, coughing, asthma, common cold, headache, dizziness, inflammation of lungs and bronchitis. Then we have studied which are the precautions that we can take to avoid the air pollution. Okay, to avoid ourselves from these diseases. So there are some things that eating healthy food and common cold. When there is a common cold, you have to keep handkerchief. When you are having problem of coughing, when you are having problem of sneezing, at that time you have to keep your handkerchief in front of your nose, so that common cold will not be communicable. Okay, it is prevented only there. Then take a personal care of yourself. Good habits you have to follow. You have to follow your personal hygiene also, and that is also very important in case of severe cold. Whenever you are feeling very much cold, unbearable cold, at that time you have to contact your doctor. You have to consult your doctor. Then we have seen how to maintain healthy breathing. मतलब healthy breathing के लिए हमें क्या करना चाहिए.
मॉर्निंग वॉक जरूरी है. वाई मॉर्निंग वॉक? बिकॉज द एयर इज प्योर एंड क्लीन, इट इज ऑल्सो गुड फॉर अवर हेल्थ. देन अल्फा ब्रीदिंग सिस्टम इज ऑल्सो वेरी मच इम्पॉर्टेंट. देन वाई डूइंग योगा, मेंटेन अ गुड पोस्चर एट दैट टाइम, यू कैन डू द रेस्पिरेशन क्लियरली. ओके, देन टू मच यू हैव टू अवॉइड द फैटी फूड. मीन्स वंस इन अ ब्लू मून इट इज ओके, मतलब कभी भी महीने में एक बार या दो बार ओके हो सकता है. मीन्स इफ यू आर very interested in tasty food, eating tasty food, if you are a person who love different items that are delicious and tasty, and if you are having a sweet tooth person, if you are a sweet tooth person, then in a month one or two times it is okay. As I have told you that once in a blue moon you can have that tasty or fatty food, but not always, because fatty food, as I have told you, that it affects on our respiratory system and it leads to obesity, and that is not good for our health. So healthy breathing and healthy food, these are the two things that are important. This brings me at the end of this lesson, and now I just want to take leave of now. Students, like this, healthy food and good posture leads to healthy breathing, and that is very much important for us to maintain a good health. This brings me to the end of the lesson. I would like to stop here, but do not stop your learning. You have to keep on learning and keep smiling. Wishing you a very great day ahead. Till then, you have to take care of yourself. Bye for now. Bye bye.